Hello everyone, I welcome you all in this second session of EBS General Studies. Today we are going to discuss about the most significant naval battle ever fought in the Pacific Theater of World War II, the Battle of Midway. So before moving on to the topic, it's a kind request, please watch this video till its end to better understand the topic and please subscribe our YouTube channel EBS General Studies. So now let's move on to the topic, but before moving on to the topic, it should be clear what is the location of Midway. So this is the location of Midway. This is the map of Pacific Ocean showing Southeast Asian countries also, and this is the Midway Island. And this is the Midway Islands. It is one of the most prominent islands in the Pacific Ocean, which had great strategic value. But at that time, it has no strategic value, and this is the Empire of Japan and the American side. This is the Empire of Japan, and this side is the American side, and the Empire of Japan, and this is the Midway Islands. So now, let's take a quick overview of the battle. The Battle of Midway was a major naval battle fought during the Pacific Theater in World War II. From 4th June 1942 to 7th June 1942, in which Japanese suffered heavy losses and had a great defeat. So friends, ये जो battle थी, ये 4th June 1942, ये बहुत important date है, ये पूछी जा सकती है exams में कि Battle of Midway कब से कब तक चली? 4th June 1942 to 7th June 1942. So let's look on to the belligerents. The belligerents were the United States and the Empire of Japan, and the commanders were Chester W. Nimitz, Frank Jack Fletcher, and Raymond S. Burrell. And on the Japanese side, there were Isoroku Yamamoto, Nobutake Kondo, Chuichi Nagumo, and Temuan Yamaguchi. So now let's move on. And the causes of the battle. The Japanese Admiral Isoroku Yamamoto planned the battle as a surprise attack. अब इन्होंने सोचा कि हम इन पे सरप्राइज अटैक करेंगे, क्योंकि पर्ल हार्बर एक सरप्राइज अटैक था, तो ये सक्सेस हुआ था पर्ल हार्बर में, इनको बहुत बड़ा सक्सेस मिला था, तो इन्होंने सोचा कि अब हम हर अटैक सरप्राइज अटैक करेंगे. तो इसोरुको यामामोटो की स्ट्रैटेजी थी कि दुश्मन पे सरप्राइज अटैक करो. तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसोरुको यामामोटो ही थे जो वहाँ सारी चीज़ें प्लान करते थे जापानीज नेवी में, और ये है इसोरुको यामामोटो. They intended to destroy the American carriers. American carriers एक बहुत बड़ा threat बन चुके थे Japanese को, क्योंकि ये hit and run strikes करते थे, और Doolittle raid जो इससे बहुत पहले हुई थी Battle of Midway से, Doolittle raid हुई थी, तो Doolittle raid में heavy damage हुआ था Japanese को, तो ये थोड़ा डर गए थे, इनको ये prominent threat लगा अपने खिलाफ. The American carriers ये hit and run strikes करते थे, ये आते थे plane launch करते थे, फिर प्लेन वापस लेते थे और फिर वहाँ से भाग जाते थे. तो इनका एलिमिनेशन भी जापानीज के लिए बहुत ज़रूरी था, तो इन्होंने इसमें ये भी प्लान करा था. और दे हैड अर्लियर प्लान द सेकंड स्ट्राइक. इन्होंने सोचा पर्ल हार्बर के बाद हम डायरेक्टली क्यों ना सीधे दोबारा पर्ल हार्बर पे अटैक कर देते हैं, पर ये टू रिस्की था, क्योंकि अमेरिकन अलर्ट पे थे पर्ल हार्बर पे कि कोई दोबारा अटैक होगा तो हम जापानीज को नहीं छोड़ेंगे. तो अमेरिकन का जो पर इन्होंने इंस्टेंट इन्होंने चुना कि मिडवे एटॉल, क्योंकि वहाँ पे वो जो मिडवे आइलैंड्स थे वो एक थ्रेट था, अगर वहाँ पे दुश्मन का कब्जा हो जाता तो वो पर्ल हार्बर के बहुत पास था, पर अमेरिकन एयरक्राफ्ट की रेंज से बाहर था. सो द जापानीज प्लानिंग, जापानीज प्लानिंग भी बहुत शातिर प्लानिंग थी इनकी. द जापानीज मेड अ कॉम्प्लेक्स प्लान. अब इन्होंने बहुत कॉम्प्लेक्स प्लान क्रिएट करा था, इसमें कोऑर्डिनेशन ऑफ द फ्लीट एंड टाइमिंग्स वर रियली इंपॉर्टेंट, एंड इट वाज नेम्ड ऑपरेशन एमआई. इसोरुको यामामोटो ने इसे ऑपरेशन एमआई का नाम दिया था. द इसोरुको यामामोटो प्लान वाज ऑप्टिमिस्टिक रिपोर्ट्स. इनको कुछ आशावादी ऐसी रिपोर्ट्स मिली थी कि जो एरिया था मिडवे एटॉल के पास का, उसमें से 2 अमेरिकन कैरियर्स यूएसएस हॉर्नेट और यूएसएस एंटरप्राइज ही ऑपरेट कर रहे हैं, पर लास्ट में उनको 3 एयरक्राफ्ट कैरियर्स का सामना करना पड़ा. दे मेड अ ट्रेलिंग फोर्स. इन्होंने एक ट्रेलिंग फोर्स बनाई जो एयरक्राफ्ट कैरियर्स के पीछे पीछे चलती, क्योंकि एयरक्राफ्ट कैरियर्स
डिफेंस के लिए कुछ ज्यादा कुछ लेके नहीं चलते और खुद को डिफेंड नहीं कर सकते बड़े शिप्स के खिलाफ। तो इनका प्लान था कि जो कैरियर की फोर्स थी वो उनके जो शिप्स थे उनको थोड़ा डैमेज करेगी और फिर उनकी जो ट्रेलिंग फोर्स थी इसमें हैवी शिप्स थे तो ये उन पर अटैक करेंगे। और इस ट्रेलिंग फोर्स में जापान का और वर्ल्ड का उस समय का सबसे बड़ा बैटल शिप आईजेन यामाटो भी था जो कोई भी शिप को डिस्ट्रॉय कर सकता था। इसमें 18 इंच का गन्स लगा हुआ था तो 18 इंच द लार्जेस्ट नेवल गन्स एवर माउंटेड ऑन अ शिप। एंड द जापानीज इन ऑर्डर टू डाइवर्ट द अमेरिकन, अब इन्होंने सोचा कि डायरेक्ट अटैक करने में थोड़ा खतरा आएगा क्योंकि अमेरिकन फोर्सफुल फुल फोर्स के साथ इन पे रिटेलिएशन के लिए आ जाएगी। तो इन्होंने सोचा कि अमेरिकन का जो वो ध्यान है थोड़ा डाइवर्ट कर दिया जाए। तो उन्होंने पहले एलुशियन आइलैंड्स पे छोटा अटैक करा ताकि जो अमेरिकन फोर्स है वो उनको प्रोटेक्ट करना एलुशियन आइलैंड्स की ओर चली जाए अलास्का में और ये यहाँ आराम से अटैक करके खत्म कर दें। एंड द अमेरिकन प्लानिंग एंड री एनफोर्समेंट, दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। अमेरिकन हैज अ लीड डेज बिफोर द अटैक, अब अमेरिकन के पास एक लीड थी, अमेरिकन के जो कोड ब्रेकर्स थे अब जो मिलिट्री है वो कोड लैंग्वेज में कन्वे करते हैं ताकि उनके मैसेज जो है वो किसी और को बताना चाहिए तो कोड लैंग्वेज यूज करते थे। तो यहाँ पे इन्होंने कई स्टेशन बना रखे थे पैसिफिक में जो रेडियो रेडियो के थ्रू कोड लैंग्वेज से बात करी जाती थी तो उन कोड्स को ये ब्रेक करते थे। तो इनको एक मेजर सक्सेस मिली, इन्होंने जापानीज कोड को ब्रेक करा, उनको पता चला कि मिडवे में अटैक होने वाला है, इनको डेट और टाइमिंग सब कुछ पता चल गया। एंड अमेरिका के पैसिफिक फ्लीट के कमांडर चेसर डब्ल्यू निमिट्स ने किसी तरह कहीं से मैनेज करे 3 एयरक्राफ्ट कैरियर्स यूएसएस यॉर्कटाउन, हॉर्नेट एंड एंटरप्राइज। ये अमेरिका के कुछ बहुत बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर्स में से एक थे बट जो यूएसएस यॉर्कटाउन था वो पहले हैवीली डैमेज हो चुका था बैटल ऑफ कोरल सी में। अब इसको रिपेयर्स का जरूरत था, इसको बहुत मंथ्स ऑफ रिपेयर्स चाहिए था सर्विस में आने के लिए पर अमेरिकन ने 72 आवर्स काम करके इसको बैटल रेडी कर दिया और वॉर में भेजने के लिए। पर ये थोड़ा लेट हो सकता था तो इन्होंने जब ये जा रहा था तो इसके साथ एक दूसरा वेसल यूएसएस वेस्टल भी रखा हुआ था जो उसका रिपेयर कर रहा था, यॉर्कटाउन चलते चलते उसका रिपेयर भी करता ही आ रहा था। द अमेरिकन डिप्लॉयड इन ऑर्डर टू काउंटर द जैपनीज, अमेरिकन ने कई सारे प्लेन्स डिप्लॉय कर दिए पहले जैपनीज के आने से कि हम एकदम सरप्राइज अटैक उनको दे देंगे, सरप्राइज जैपनीज को जो हमें सरप्राइज देने आ रहे हैं। तो इन्होंने पूरा बैटल प्लान रेडी कर लिया था और इन्होंने चारों ओर अपनी डिफेंसेस फैला ली थी और एयरक्राफ्ट रेडी कर रखे थे, डाइव बॉम्बर से लेके हर तरह का एयरक्राफ्ट जो जैपनीज को नुकसान पहुंचा सकता था वो इन्होंने अपने मिडवे आइलैंड पर रखे हुए थे। एयरक्राफ्ट यूज बाय यूनाइटेड स्टेट्स, अभी थोड़ा डीप टॉपिक नहीं है और ज्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है पर इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि ये B-17 बॉम्बर अमेरिका के प्रोमिनेंट टॉर्पेडो बॉम्बर्स थे, इन पे टॉर्पेडो फिट करके एयर ड्रॉप कराया था टॉर्पेडोज को। टॉर्पेडो एक बड़ा वॉरहेड होता है जो अंडर वाटर ट्रेवल करता है, ये अंडर वाटर मिसाइल समझ लीजिए, जैसे ये गाइडेड होता है और अंडर वाटर ट्रेवल करता है। और इनके पास और कई सारे प्लेन थे, F-4U कॉर्सेयर था, F-4F वाइल्ड कैट्स थे और एक्सेट्रा बहुत वैरायटी ऑफ एयरक्राफ्ट रखे हुए थे इन्होंने ताकि जापानीज को हैवी डैमेज कर सके। और एयरक्राफ्ट यूज में जापान भी कुछ ज्यादा वैरायटी ऑफ एयरक्राफ्ट नहीं ले रहे थे, ओनली 3 टाइप्स ऑफ एयरक्राफ्ट आर देयर क्योंकि कैरियर से ज्यादा वैरायटी ऑफ एयरक्राफ्ट ले जा नहीं सकते थे। तो इन्होंने रखे A-6M-0, नाकाजीमा B-52N एंड HED-D-63 टॉर्पेडो बॉम्बर्स। तो इन्होंने कम एयरक्राफ्ट रखे थे पर सस्टेनेबल डैमेज कर सकते थे अमेरिकन को। और अब ships भी बहुत इंपॉर्टेंट थे, ships अमेरिकन ने यूज करे अपना सबसे प्रोमिनेंट एयरक्राफ्ट कैरियर यूएसएस यॉर्कटाउन, ये आप देख सकते हैं यूएसएस यॉर्कटाउन, और बिगी जिसे हम बिगी के नाम से जानते थे उस समय, यूएसएस एंटरप्राइज एंड यूएसएस हॉर्नेट, ये सब तीनों एक यॉर्कटाउन क्लास के एयरक्राफ्ट कैरियर्स थे। तो इनको यूज करा गया था इस बैटल में। एंड ships used by Japan, अब जापानीज भी बहुत अच्छे अच्छे ships लेके आ रहे थे कि हमें अटैक करना है और कब्जा कर लेना है। तो इनके पास है अकागी, कागा, हिरियो एंड सुरियो, 4 एयरक्राफ्ट कैरियर्स थे और ये अमेरिकन को आउट नंबर कर रहे थे। तो इनके पास है अकागी, पर इन सबका फेट बहुत बुरा रहा, लास्ट में इन सबको संक कर दिया गया और ये
मतलब ये लौट नहीं पाए अपने होमलैंड। एंड नाउ ऑर्डर ऑफ द बैटल। ऑन जून फोर ऑन 4 जून 4:30 AM जापानीज एयरक्राफ्ट लॉन्च फ्रॉम एयरक्राफ्ट कैरियर्स अगेंस्ट मिडवे आइलैंड्स। इन्होंने फर्स्ट स्ट्राइक करा मिडवे आइलैंड्स पे 4:30 AM पे, और 4:30 AM पे 10 स्काउट प्लेन्स। स्काउट प्लेन क्या होते हैं? वो सर्च प्लेन्स होते हैं, वो एरिया को सर्च करते हैं। और इन्होंने 10 स्काउट प्लेन्स लॉन्च करे USS Yorktown में से, ताकि ये जैपनीज को सर्च कर सके। अब अमेरिकन को जैपनीज प्रेजेंस का पता था, पर जैपनीज को अमेरिकन प्रेजेंस का नहीं पता था। तो 7:40 AM पे एक जैपनीज स्काउट प्लेन ने स्पॉट कर लिया, क्या बोलते हैं, अमेरिकन एयरक्राफ्ट कैरियर, अमेरिकन फ्लीट को स्पॉट करा, पर वो अनसक्सेसफुल रहा। उसने वो नहीं देख पाया कि फ्लीट में कौन कौन से टाइप के शिप्स थे। तो 20 to 40 मिनट्स के बाद उसने रिपोर्ट कन्वे करी चुएची नागुमो को कि एक अमेरिकन कैरियर उन्होंने स्पॉट कर लिया। नागुमो वाज शॉक्ड, उसको उनको तो लगा ही नहीं था कि यहाँ पे अमेरिकन कैरियर्स उनको काउंटर करने के लिए हो सकते हैं। तो वो शॉक में थे, और ही वेंट इनटू अ डायलेमा व्हेन ही सॉ यूएसएस नॉटिलस अ अमेरिकन सबमरीन इमर्ज्ड बिफोर हिज फ्लीट। अब एक अमेरिकन सबमरीन यूएसएस नॉटिलस थी, वो उनकी फ्लीट के पीछे आ गई। अब नागुमो को तो ये पता ही नहीं था कि अब अमेरिकन को पहले ही इंफॉर्मेशन मिल चुका था कि अमेरिकन की जैपनीज उन पर अटैक कर सकते हैं। तो नागुमो डर गए थे, नागुमो को समझ भी नहीं आ रहा था वो क्या करें। एट 10:25 AM, अब 10:25 AM पे अमेरिकन डाइव बॉम्बर्स ने अकागी और कागा पे अटैक करा, बहुत फियर्स अटैक करा, जिसमें कागा पे 4 डायरेक्ट बॉम्ब हिट्स हुए, और कागा का फ्लाइट डेक आउट ऑफ कमीशन हो गया। और अब कागा कुछ भी नहीं रहा, कागा सिर्फ एक फ्लोटिंग ब्रेक बन चुका था जो बस किसी तरह तैर रहा था। एंड एट द सेम टाइम 17 डाइव बॉम्बर्स फ्रॉम USS Yorktown अटैक सूर्यो पे भी अटैक करा, और सूर्यो को भी इन्होंने डिसेबल कर दिया, पर जो हीरो था वो बच गया। हीरो कैसे बचा? हीरो काफी आगे चल रहा था, क्योंकि स्पीडी एयरक्राफ्ट कैरियर था, तो ये बहुत आगे चल रहा था ठीक से, इसलिए बच गया। और विद इन मिनट्स 3 ऑफ जैपनीज एयरक्राफ्ट कैरियर्स वर टर्न्ड इनटू फ्लोटिंग व्रैक। अब ये फ्लोटिंग व्रैक बन चुके थे, इनके पास कोई काम नहीं था, ये बस तैर रहे थे किसी तरह। एट 11 AM द ओनली फंक्शनल जैपनीज कैरियर, अब जापान के पास एक ही कैरियर था जो फंक्शन कर रहा था, और ये आउट नंबर हो गए थे अमेरिका के 3 कैरियर्स के खिलाफ। तो एट 12:05 PM द जापानीज एयरक्राफ्ट स्ट्रक Yorktown। अब हीरो ने लॉन्च करी स्ट्राइक, और 12:05 PM पे जापानीज एयरक्राफ्ट ने USS Yorktown को स्ट्रक करा। और एट 2:30 PM द अनदर इन्होंने एक और बार स्ट्राइक लॉन्च करी, और फिर सेकंड टाइम USS Yorktown को स्ट्रक करा। एंड इन्होंने फोर्स कर दिया अमेरिकन कैप्टन, जो USS Yorktown के कैप्टन थे एलियट बकमास्टर, की उन्होंने उनको डिक्लेयर करने के लिए कि अबॉन्डनशिप में इन्होंने डिक्लेयर किया कि शिप के डूबने से पहले उन्होंने सारे सेलर्स और ऑफिसर जो शिप पे थे उनको बाहर निकलवा लिया, और जितना क्रू था शिप का वो सारा बाहर निकलवा लिया शिप के डूबने से पहले। आप ये देख सकते हैं USS Yorktown पे अटैक हो रहा है, ये USS Yorktown पे अटैक हो रहा हैवी अटैक हुआ था USS Yorktown पे। अब जापानीज जो शिप्स थे वो डूबना शुरू हो गए। एट 4 PM सूर्यो वसंग, एट 7:25 PM कागा वसंग, एंड नेक्स्ट मॉर्निंग एट 5 AM अकागी वसंग, एंड एट 9 AM हिरियो वसंग, लास्ट एयरक्राफ्ट कैरियर हिरियो वसंग। एंड दिस फोटो इज ऑफ हिरियो, इसपे इतना सीवियर डैमेज कर दिया था हिरियो पे। एंड नाउ कम टू द कैजुअलिटीज एंड लॉसेस ड्यूरिंग द बैटल। अमेरिका लॉस 307 सर्विसमैन, 145 एयरक्राफ्ट, 1 डिस्ट्रॉयर एंड 1 एयरक्राफ्ट। इनको बहुत कम लॉस हुआ था, क्योंकि इन्होंने पहले से प्रिपेयर कर लिया था कि जैपनीज आएंगे तो हमें भी काउंटर स्ट्राइक करना है। तो इन द बैटल द जैपनीज, अब जैपनीज तो ये सरप्राइज प्लान कर रहे थे अमेरिकन के ऊपर, इनको खुद सरप्राइज मिल गया जब अमेरिकन ने इन पर अटैक कर दिया। इन द बैटल जैपनीज लॉस्ट अबाउट 2500 सर्विसमैन, बहुत बड़ा नंबर 2500 सर्विसमैन इनके डेथ हो गई 2500 सर्विसमैन की, 292 एयरक्राफ्ट लॉस्ट एंड 4 एयरक्राफ्ट कैरियर्स एंड 1 हेवी क्रूजर मिकुमा। एंड आप देख सकते हैं ये जैपनीज की कितनी बुरी हालत कर दी थी इन्होंने, ये जैपनीज क्रूजर मिकुमा है, और जापान का एयरक्राफ्ट कैरियर हिरियो, बॉम्ब स्ट्राइक डाइव बॉम्बर्स, और ये देखिए क्या हालत करी इन्होंने जैपनीज क्रूजर मिकुमा की। पर अमेरिकन सफर्ड लो लॉसेस, ये जो अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर USS
लॉकडाउन, इससे सुसाइड अटैक हुआ। सुसाइड अटैक में वो क्या करते थे, जब जैपनीज पायलट्स के पास कोई चारा नहीं बचता था तो वो सुसाइड करा करते थे, वो अपने एयरक्राफ्ट को एनिमी शिप में स्ट्राइक कर दिया करते थे, एनिमी शिप पे घुसा दिया करते थे, और कई बार ये सक्सेसफुल रहते थे, एनिमी शिप्स को हैवी डैमेज होता था या फिर वो सिंक कर जाते थे। आफ्टरमैथ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आफ्टर द बैटल फ्रैंक जैक फ्लेचर, जो अमेरिकन फ्लीट के एक कमांडर है फ्रैंक जैक फ्लेचर, उन्होंने अपना फ्लैग ट्रांसफर कर दिया यूएसएस सारेटोगा। यूएसएस सारेटोगा एक एयरक्राफ्ट कैरियर था जो वहां से चल गया था अमेरिका से, पर वो बैटल के बाद पहुंचना था, तो इसलिए 3 एयरक्राफ्ट कैरियर उनके थे, यूएसएस यॉर्कटाउन, हॉर्नेट और एंटरप्राइज, और फ्रैंक जैक फ्लेचर ने अपना फ्लैग सारेटोगा पर ट्रांसफर कर दिया। फॉर द नेक्स्ट टू डेज अमेरिकन्स कंटिन्यू टू पेट्रोल द एरिया, अभी नॉन कॉम्बैट एयर पेट्रोल शुरू कर दिया कि कोई जो भी बचा हुआ जापानी शिप होगा उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। एंड ऑन 10 जून ऑल एयरक्राफ्ट कैरियर्स ऑफ अमेरिकन्स रिटर्न टू पर्ल हार्बर। अभी उन्होंने कहा कि अब हो गया है, जापानीज तो अब बचे नहीं है, तो अब हम लौट जाते हैं, तो ये वापस चले गए अपने बेस पे। द जापानीज पब्लिक वर नॉट टोल्ड अबाउट द लॉसेस द जापानीज हैड सफर्ड इन द अटैक। जापानीज पब्लिक को इन्होंने डार्क रूम में रखा, जापानीज पब्लिक को ये नहीं बताया कि कितना लॉस हुआ है, और इंस्टेड इनकी मीडिया ने ये एक्सप्लेन करा कि दे हैड गॉट अ मेजर विक्ट्री इन द बैटल, और जापानीज पब्लिक खुश कि हमारी नेवी को एक मेजर विक्ट्री मिली है अमेरिकन के खिलाफ। पर जो इसका उल्टा था, अमेरिकन ने बहुत हैवी लॉस कर दिया था जापानीज को, जापानीज कुछ अब कर नहीं सकते थे। एंड ऑन 15 जून चुइची नागुमो सबमिटेड हिज रिपोर्ट ऑन द बैटल। अब चुइची नागुमो पूरे कमांडर थे जापानीज फ्लीट के, तो यही रिस्पॉन्सिबल थे अटैक के लिए, तो इनको एक पूरी फाइल तैयार करके, रिपोर्ट तैयार करके जापानीज हाई कमांड को देनी पड़ी। एंड द जापानीज करेक्ट फिगर्स वर ओनली नोन बाय हीरोई, एम्परर हीरोई, तो उस समय जापान के एम्परर हीरोई तो थे, सिर्फ करेक्ट फिगर्स उन्हीं को और कई हाई रैंक नेवल ऑफिशियल्स को बताए गए थे। आफ्टर द डिफीट द जापानीज चेंज्ड एंड मॉडिफाइड देयर कैरियर डॉक्ट्राइन। अब इन्होंने एक रूल्स बना रखे थे, डॉक्ट्राइन एक रूल्स बना रखे थे कि एयरक्राफ्ट कैरियर्स का फंक्शन कैसे होना चाहिए, और ना ही इनको कोई तोड़ सकता था इनके रूल्स को, डॉक्ट्राइन को ना ही कैप्टन तोड़ सकता था शिप का, ना ही कुछ, तो इनके डॉक्ट्राइन को फॉलो करना बहुत जरूरी होता था। तो इनको इससे भी प्रॉब्लम हुआ था इस बैटल में, तो इन्होंने इस डॉक्ट्राइन को पूरा मॉडिफाई करा और अच्छे से तैयार किया, पर इसका ज़्यादा इफेक्ट नहीं हुआ। फ्यूचर बैटल्स में भी जापान को कई अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स खोने पड़े, शुकाकू, ज़ुइकाको एंड तेयू करके कई एयरक्राफ्ट कैरियर्स इनको खोने पड़े अपने। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल APS जनरल स्टडीज़, एंड वेट फॉर मोर अपकमिंग वीडियोज़। थैंक यू।